হ্যালো নমস্কার আমি অ্যাডভোকেট কুমার ল সিম্পিফাইড চ্যানেলে আপনাকে স্বাগত জানাই বন্ধু আজকের ভিডিওতে আমি আপনাদের চোখ খুলে দেব কারণ আজ আমরা শুনব ভারতের মাননীয় যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র দামোদর দাস মোদীর মুখে সিএ নিয়ে নাগরিকত্ব নিয়ে অনুপ্রবেশকারী নিয়ে শরণার্থী নিয়ে কি বলছেন প্রথমে শুনে নিন প্রধানমন্ত্রী কি বলছেন তারপরে অনেকেই তো হিন্দিটা ঠিকঠাক বোঝেন না বাংলায় তারপরে আমি তাদেরকে বুঝিয়ে দেব দেখা যাক তাহলে আজকে প্রধানমন্ত্রী কি বলছেন जिनके पुरखे मां भारती की संतान है भाइयों बहनों उन पर नागरिकता कानून और एनआरसी दोनों का कोई लेना देना नहीं है कोई देश के मुसलमानों को न डिटेंशन सेंटर में भेजा जा रहा है न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है भाइयों बहनों सफेद झूठ है ये बद इरादे वाला खेल है ये नापाक खेल है और भाइयों बहनों मैं तो हैरान हूं कि ये लोग झूठ बोलने के लिए किस हद हाँ तक जा सकते हैं कुछ लोग सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को गरीबों के ही खिलाफ बताते हैं कोशिश कर रहे हैं? कह रहे हैं कि जो लोग आएंगे वो यहां के गरीबों का हक ले लेंगे अरे झूठ पहलने से पहले इन कम से कम गरीबों पर तो दया करो भाई एक ही पार्लियामेंट के सत्र में मोदी गरीबों को घर गर देने का कानून लाता है अनधिकृत कॉलोनी को अधिकृत बनाने का काम करता है क्या उसी सत्र में गरीबों को छीनने की बात करेगा क्या फैला कर रखा है भाइयों बहनों जो एक्ट लाया गया है ये उन लोगों पर लागू होगा जो बरसों से भारत में ही रह रहे हैं किसी नए शरणार्थी को इस कानून का फायदा नहीं मिलेगा जो लोग इस तरह का झूठ बोल रहे हैं उन्हें पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांग्लादेश से धार्मिक प्रताड़ना धार्मिक कारणों से परेशानी जो हुई प्रताड़ना जो हुई उन्हीं लोगों को सुरक्षा देने के लिए यह कानून है भाई और बहनों ये वो लोग हैं और ये कौन लोग हैं? मैं हैरान हूं कुछ दलित नेता भी बिना समझे इसमें घुस गए हैं जब मेरी बात सुनेंगे तो समझेंगे उनको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान से जो अधिकतर जो हमारे शरणार्थी आए हैं वो मेरे दलित भाई बहन है दलित परिवार के हैं ये वो दलित परिवार है जिनको पाकिस्तान में बंधुआ मजदूर बनाकर रखा गया था आज भी पाकिस्तान में उनके साथ स्थिति यह है कि अगर दलित परिवार का कोई व्यक्ति चाय पीता है तो उसको चाय के साथ साथ चाय के बर्तन का पैसा भी देना पड़ता है और बर्तन साथ ले जाना होता है आज भी पाकिस्तान में यह हाल है वहां पर बेटियों के साथ जो अत्याचार होता है इस तरह जबरन शादी करके उन्हें धर्म परिवर्तन पर मजबूर किया जाता है यह भी दुनिया भर के अखबारों में छप चुका है लगातार मीडिया में आता है यह सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि उनकी सर्चा अलग है आस्था अलग है पूजा पद्धति अलग है पाकिस्तान बांग्लादेश अफगानिस्तान मैं हुए ऐसे ही शोषण के कारण वो भारत आए अब वर्षों से हमारे बीच देश के अलग अलग हिस्सों में रह रहे हैं भाइयों बहनों एक ऐसी चर्चा है पार्लियामेंट में चर्चा हुई अगर हिंदुस्तान के राजनीतिक नेताओं को अपनी स्वार्थ निधि राजनीति से दूर का दिखता ये ऐसा मौका था हम दुनिया में पाकिस्तान कैसे मानवाधिकार विरोधी है पाकिस्तान कैसे माइनॉरिटी पर जुल्म करता है पाकिस्तान में माइनॉरिटी की क्या दुर्दशा है यह चित्र पूरी दुनिया में ले जाने का उत्तम अवसर था लेकिन इन्होंने इल्टा कर दिया क्योंकि उनको देश नहीं उनको उनका दल दिखता है इसके कारण देश की भलाई के लिए और दुनिया में पाकिस्तान के करतूतों को खुला करने का मौका भी इन लोगों ने गवा दिया और मैंने पहले कहा उस प्रकार से मैं दलित राजनीति करने वालों का दावा जो करते हैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आप इतने वर्षों चुप क्यों थे आपको इन दलितों की तकलीफ कभी क्यों नहीं दिखाई थी आज जब इन दलितों के जीवन की सबसे बड़ी चिंता दूर करने का काम अगर मोदी सरकार कर रही है तो फिर आपके पेट में चूहे क्यों दौड़ रहे हैं भादी, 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 भादी। साथियों यहां दिल्ली में ही यहां दिल्ली में ही मजनू का टीला में दो हफ्ते पहले ही ऐसे ही एक शरणार्थी के कैंप में एक बेटिया का जन्म हुआ और उसके मां बाप ने उस बेटिया का नाम नागरिकता रख लिया नागरिकता मैं जरा ये हुड़दंग मचाने वालों से और उनके पीछे रिमोट कंट्रोल से राजनीति करने वालों से कहना चाहता हूं अगर इस नागरिकता नाम की बेटी का जीवन आसान होता है अगर उसके मां बाप की जिंदगी आसान होती है अगर भारत के किसी भी नागरिक की समस्याओं का समाधान होता है तो आपको तकलीफ क्यों होती है देश में दशकों से रह रहे लाखों गरीबों सताए हुए शोषित दलित परिवार जो उत्प्रेरणा के कारण उनको भारत आने के लिए मजबूर होना पड़ा है मुसीबत के मारे आए हैं अपना धर्म अपना सम्मान अपनी बेटियों की इज्जत बचाने के लिए आए हैं मैं जरा इन लोगों से पूछना चाहता हूं आपको उनसे दुश्मनी क्या है साथियों जब धार्मिक अत्याचार की वजह से कोई भारत की शरण में आता है तो यहां आकर अपनी आप बीती सुनाता है अपनी परेशानी बताता है ये जरा बुद्धिजीवियों मेरी इस बात को जरा गौर से सुनिए आपको बेत समझ आ जाएगा कोई भी शरणार्थी मुसीबत के मारे सीमा पार करके किसी भी तरह अगर हिंदुस्तान में पहुंच जाता है तो सबसे पहले वो किसी न किसी सरकारी दफ्तर में जा पहुंचने की कोशिश करता है छोटा सा भी सरकारी मुलाजिम मिल जाए तो उसके पास जाता है नजदीक में पुलिस थाना है तो वहां जाता है और हाथ जोड़ करके खुद कहता है कि मैं पाकिस्तान से आया हूं मुझे आना पड़ा है मेरी जिंदगी बचाने के लिए आया हूँ आप मेरी मदद कीजिए वो छुपाता नहीं है आज भी ये लोग खुले आम इंटरव्यू दे रहे हैं कि हम पाकिस्तान से बांग्लादेश से अफगानिस्तान से आए हैं आना पड़ा है लेकिन जो घुसपीठिया है न वो इंटरव्यू देता है न प्रेस से बात को तो बताता है कि मेरी मदद करो वो आकर के छिप जाता है और कहीं ना कहीं अपना जीवन स्थिर करने के लिए जुगाड़ लगा देता है और जो एजेंट होते हैं उनको मजदूरी का कुछ हिस्सा देता रहता है भाइयों बहनों बड़ा सीधा साधा फर्क है घुसपेटिया कभी अपने आप को अपनी पहचान होने नहीं देता और शरणार्थी कभी अपनी पहचान छुपाता नहीं है ऐसे बहुत से घुसपेटियों ने आज बाहर निकलकर किस प्रकार की बातें कर रहे हैं सच क्यों नहीं बताते हैं भाइयों बहनों उन्हें डर लग रह रहा है उनकी सच्चाई अब सामने आ जाएगी साथियों रिफ्यूजी का जीवन क्या होता बिना किसी कसूर के अपने घरों से निकाल देने का दर्द क्या होता है यह दिल्ली से बेहतर कौन समझ सकता है यहां का कोई कौन ऐसा नहीं है जहां बंटवारे के बाद किसी रिफ्यूजी का बंटवारे से अल्पसंख्यक बने भारतीय का आंसू न गिरा हो सड़क पर हो रहा আপনারা শুনলেন ভারতের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নিজে দাঁড়িয়ে বলছেন সি এ অত্যাচারিত শরণার্থীদের জন্য মানবিক উদ্যোগ এটা কারো বিরুদ্ধে নয় এটা দেশের গরিব ও নিপীড়িত মানুষের পাশে দাঁড়ানোর আইন মিথ্যা প্রচার ও ভয় দেখানোর রাজনীতি কিন্তু সমস্যা কোথায় জানেন সমস্যা হচ্ছে সিএ মানুষকে নাগরিকত্ব দেবে কারো চাকরি যাবে না কারো নাগরিকত্ব কেড়ে নেওয়া যাবে না তাহলে কিছু লোকের সমস্যা কোথায় ভারতের যে কোনো নাগরিকের সমস নাগরিকের সমস্যা দূর হলে যদি কারো কষ্ট হয় তাহলে বুঝতে হবে এদের উদ্দেশ্য পরিষ্কার ভোট ব্যাঙ্ক রক্ষা বিভ্রান্তি ছড়ানো এবং ভয় দেখিয়ে রাজনীতি মোদিজির বক্তব্য বিশ্লেষণে আজ যে স্পিচটা আমি আপনাদের শুনিয়েছি সেখানে বলা হচ্ছে মানুষকে ভয় দেখিয়ে রাজনৈতিক লাভ নেওয়ার প্রচেষ্টা চলছে আরো বলা হচ্ছে ভারতের নাগরিকদের ভালো কিন্তু হলে রাজনৈতিক দলের গায়ে কিছু কিছু রাজনৈতিক দলের গায়ে কেন জ্বালা ধরে আর আরও বলছেন পি এম বারবার বলেছেন শরণার্থী আর অনুপ্রবেশকারী এক জিনিস নয় শরণার্থী অত্যাচারিত ধর্মীয় নিপীড়নে পালিয়ে এসেছে নিজের পরিচয় লুকায় না খোলা খুলি যে কোনো সরকারি অফিসারের সামনে থানায় গিয়ে এসপির সামনে গিয়ে যে কোনো এফআর গিয়ে দাঁড়িয়ে পরিষ্কার বলে আমি শরণার্থী আমি আমার দেশে আমার প্রাণ ভয় আমার পরিবারের মহিলাদের ইজ্জত ভয় আমাদের ধর্মের ভয় আমাদের ওরা ধর্ম আচরণ করতে দেয় না আমাদের ওরা উলুদ দিতে দেয় না দিতে দেয় না শঙ্খ বাজাতে দেয় না মাথায় টিকা কাটতে দেয় না বাইরে মহিলারা গেলে অভাব্য আচরণ করে পুলিশ তাদের কোনো রকমভাবে জেনারেল টুকু পর্যন্ত নেয় না এই শরণার্থীরা খোলা খুলি এসে সারেন্ডার করে কিন্তু যারা অনুপ্রবেশকারী তারা চোরের মতো লুকিয়ে দাঁড়ায় শরীর খারাপের মিথ্যে গল্প করে কিন্তু প্রশাসনের সামনে গিয়ে দাঁড়াতে তাদের পা কাঁপে কারণ তারা তো অনুপ্রবেশকারী দুর্নীতিপূর্ণ মানসিকতা নিয়ে ভারতবর্ষে এসেছে তারা লুকিয়ে থাকে হাজার বছরের মানবতাবাদী ভারত এদের মধ্যে পার্থক্য করেই আনা হয়েছে মানবিক প্রেক্ষাপটে মোদিজি যে কথাটা বারবার বলেছেন জোর করে ধর্মান্তর ধর্ষণ নিপীড়ন অপমান ভয় এইসব সহ্য করে যারা ভারতে এসেছে তাদের জন্য ভারত দরজা খুলে দেবে এটাই ভারতীয় সভ্যতা একটা বাচ্চার জন্ম হল তার বাবা মা তার নাম রাখলেন নাগরিকতা এটা কষ্টের ইতিহাস এটা লড়াইয়ের প্রতীক আমি বলছি না যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র দামোদর দাস মোদীজি বলছেন দেখুন যদি গরিব শরণার্থীর নাগরিকত্ব পায় তারপরও যদি কারোর ভিতরে ইঁদুর দৌড়াতে থাকে তাহলে বুঝবেন সমস্যা আইন নয় সমস্যা তাদের রাজনীতি সিএ কারো নাগরিকত্ব নাগরিকত্ব কেড়ে নেয় না সিএ কার চাকরি কেড়ে নেয় না সিএ ভারতীয়দের বিরুদ্ধে নয় এটা অত্যাচারিত মানুষের প্রতি ভারতের মানবিক প্রতিশ্রুতি আপনারা যদি আরও প্রশ্ন করতে চান ভিডিওর নিচে অবশ্যই কমেন্ট করুন আজকে আমি শুধু একটাই কথা বলবো এতক্ষণ আমি শুধু মোদিজির বক্তব্যটাকে বাংলায় আপনাদের কাছে পৌঁছে দিলাম আমি একটাই কথা বলবো ভয় পাবেন না ভয়কে জয় করুন যত তাড়াতাড়ি সম্ভব সি এ এতে অ্যাপ্লাই করুন নির্বীক্ষণ কারা টোটোয় করে প্রচার করলো কারা অটোয় করে প্রচার করলো কে পদাধিকার বলে দুটো কাকা ছিছি বলে দিয়ে একদম থার্ড গ্রেড নেতৃত্বর মতো আচরণ করলো এদের কথায় কান দেবেন না ভারত সরকারের প্রধানমন্ত্রী কি বলছে সেটা শেষ কথা কোথাকার কোন কাউন্সিলর এ কি বলছে ওইসব নেতা আসে যায় বুঝেছেন এদের কথায় কাম দেবেন না সারা জীবন ধরে দেখে এসেছি এরা আসা যাওয়া করতে থাকে এবং যখন যায় না পাবলিক কেলাতে কেলাতে ভাগায় বুঝেছেন তো দেখবেন না ছাব্বিশের পরিবর্তনটা হোক দেখবেন ঘর বাড়ি ছেড়ে বিল বিল করে এই দূরের বাচ্চার মতো কেমন দৌড়চ্ছে সাইকেল চড়ার ক্ষমতা ছিল না স্করপিও চড়ে ঘুরছে দুর্নীতিবাজ একটা দল তারা আবার মাকে নাগরিকত্ব শেখাচ্ছে রাজ্য সরকারের কোনো অকাতি নেই নাগরিকত্ব দেওয়ার নাগরিকত্ব বিষয়টা সম্পূর্ণ কেন্দ্রীয় সরকারের উপর ডিপেন্ড করে অতএব ভয় পাবেন না ভয়কে জয় করুন আর ইউনাইটেড হোন জয় শ্রীরাম বলুন এক ছাতার তলায় আসুন কেউ কি বটেঙ্গে তো কটেঙ্গে আমি বলছি না যোগীজি বলে গেছেন আজকে আমি একটাও নিজের কথা বলিনি এগুলো সবই কেউ না কেউ বলেছে আমি শুধু একটা থালায় সাজিয়ে আপনাদের সাথে প্রেসেন্ট করলাম আমার কথা কি আমার কথা হচ্ছে ভিডিও তো আমি বেশি বড় করি না তাই ভালো থাকবেন সুস্থ থাকবেন সতর্ক থাকবেন এটাই আমার মনের কথা আর ভিডিওটা পছন্দ হলে অবশ্যই লাইক করবেন ভিডিওটা শেয়ার করে আরও পাঁচজনকে দেখার ব্যবস্থা করে দেবেন আর আজকে যদি নতুন এই চ্যানেল এসে থাকেন অবশ্যই চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করবেন কারণ এভাবেই নানান রকমের বিষয় সহজ সরল ভাষায় আমি আপনাদের সামনে উপস্থাপনা করি তাহলে আজ এখানেই দেখা হবে আমার অন্য ভিডিওয়ে আর হ্যাঁ ভিডিওটা এতক্ষণ মনোযোগ দিয়ে দেখার জন্য আপনাকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আর কমেন্ট বক্সের কথাটা তো মনেই আছে কমেন্ট করবেন আপনাদের সমস্ত কমেন্টের উত্তর আমি বুধবার আর রবিবারের ভিডিওতে দিয়ে থাকি তাই ধন্যবাদ জয় হিন্দ ভারত মাতা কি জয় জয় শ্রীরাম বন্দে মাতারাম ভালো থাকবেন নমস্কার